ভারত পাক যুদ্ধ পরিস্থিতিতে সীমান্ত রাজ্য ত্রিপুরার সামগ্রিক নিরাপত্তা ব্যবস্থা পর্যালোচনা করতে গতকাল বৈঠকে বসেছিলেন মুখ্যমন্ত্রী ড মানিক সাহা আগরতলা সরকারি বাসভবনে বসে বৈঠক এবং সে বৈঠকে ছিলেন বিএসএফ আসাম রাইফেলস সহ সমস্ত নিরাপত্তা এজেন্সির আধিকারিকরা বৈঠক নিয়ে আজ সংবাদ মাধ্যমের সামনে মুখ খুললেন মুখ্যমন্ত্রী ড মানিক সাহা কি বলেছেন মুখ্যমন্ত্রী শোনাব ये फॉर्मली आए थे तो पूरा मैंने कोऑर्डिनेशन के लिए मैंने इन लोगों को बताया कि पूरा बॉर्डर जो है थोड़ा सा मैंने ठीक ठाक से बंदोबस्त है यही बस इतना ही सर दूसरे स्टेट में जो एयरपोर्ट है वो बंद किया गया है हमारे यहाँ इस तरह का कोई सिचुएशन है क्या और दूसरी जो है सिक्योरिटी अलर्टमेंट किया गया है क्या इसके बारे में नहीं नहीं देखिए हर चीज़ के मामले में केंद्रीय सरकार माननीय प्रधानमंत्री जी के निर्देश के अनुसार हमारे डिफेंस मिनिस्टर से शुरू करके फिर हमारे एक्सटर्नल मिनिस्टर से शुरू करके सभी ने पूरा किस तरह क्या करना है पूरा डू और डोंट ये पूरा हम लोगों को निर्देश निर्देश के यहाँ मिलता रहता है उसी हिसाब से हम चल रहे हैं कहाँ एयरपोर्ट बंद रहेगा कैसे सुरक्षा होना चाहिए तो लेकिन हमारे तरफ से बहुत श्रीपुरा में जो है सब उस हिसाब से तैयार है कोई दिक्कत नहीं हुई कोई विषय नहीं है थ्रेट तो हम कैसे थ्रेट तो हो ही सकता है लेकिन ना हम तैयार है कि ना दिस वेरी इम्पोर्टेंट कल मीटिंग में किस विषय में बात नहीं इनफॉर्मली